अंधेरा, अकेलापन प्लस जंगल कितने खतरनाक हो सकते हैं, ये वीडियो देख करके आपको पता लग जाएगा। कुछ कैंपर्स हैं जो जा करके कैंपिंग करने की कोशिश करते हैं रात में जंगलों में, फिर उनके साथ जो हादसे होते हैं ना, वो सब वीडियो में रिकॉर्ड हुए। ये वीडियो देखिए आप, ये रही आपके सामने।